Sir, my question was particularly regarding Canada, but anyway, my second supplementary is, my question to Honorable Minister is, when will Udaan flights start again to Punjab, which were stopped before COVID? Now, why this has connection with Canada? Let me explain, sir, why this has connection with the my earlier question. I am just telling you that. Please allow you me. Come to the next question, please. No, this is next question. Yes, put it. So if the Udaan flights are restarted after COVID, at least the people coming from Canada and other countries, they will have connecting flights. So they were closed during COVID and they have not been started, especially Ludhiana. Please be brief in your question, Mr. Arora. Next question. Please, thank you. Mani Mantri. Sir, as we, very important suggestion for action as well as a point by the Honorable Member, and let me apprise him that Amritsar has and Chandigarh both have tremendous connectivity throughout India. We have domestic connectivity, and as far as the Udaan flights are concerned as well, sir, the Udaan flights are functioning, which had been given. Some of those flights post 3 years are no longer functioning, but we are awarding new routes under Udaan 4.2 as we speak. Thank you. Mani Bhuneshwar Kalita ji. Question relates to India and Canada flight. Yes, I will be on that point, please, sir. My supplementary arises from the Honorable Minister's reply, where he says the Indian Airlines are allowed unlimited direct connectivity from any point in India, including Amritsar and Chandigarh, of course. So my supplementary to Honorable Minister is whether Indian Airlines flights will give connectivity to Guwahati Airport, which is the only major airport. This question relates to, yes, sir, relates to India and Canada, please. But please, my supplementary arises from the reply of the minister. Please. And whether any Indian Airlines flight will be introduced from the Guwahati Airport, thank which you. Is the only, you. Only major thank airport you. In thank North you, Kalita ji. To Canada. Thank you. Thank you. I put your question. Sir, as we are aware, sir, the civil aviation sector is a deregulated sector and the decisions are made by the airlines based on their possibilities of passenger load factor as well as economic issues. If the member comes and meets with me and has a cup of tea or coffee with me, we can discuss it and I will certainly pursue it. Thank you. Sir, jahan tak Orissa ki baat hai, sir, we have 22 operationalized routes. वर्तमान में और हम लोगों की कोशिश है कि आने वाले समय में 16 ऐसे रूट्स हैं जिसमें से 14 रूट्स में हमारे दो एयरपोर्ट अभी जल्द तैयार होने वाले हैं और दो रूट्स के लिए एयरलाइन अभी वो रूट्स चला नहीं पा रही है लेकिन हमारी कोशिश है कि आने वाले अवधि में भी उड़ान 4.2 के तहत 184 रूट्स हम लोग ने अधिक दिए हैं जिसमें से करीब 16 हेलीकॉप्टर रूट्स हैं 50 हमारे सी प्लेन रूट्स हैं और करीब 119 हमारे फिक्स्ड विंग के रूट्स हैं और आने वाले समय में भी उड़ीसा को हम लोग प्राथमिकता जरूर देंगे धन्यवाद सेकंड सप्लीमेंट्री सी उड़ान योजना के अंतर्गत कितने एयरपोर्ट कवर हुआ है क्या इस योजना का और विस्तार करने का कोई योजना है अगर अगर है तो कौन सी राज्यों के कितने ट्राइबल जिला में इस योजना को लाभान्वित करेंगे सर उड़ान योजना एक बहुत महत्वाकांक्षी योजना है भारत सरकार की और प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना है कि उड़े देश का आम नागरिक और इसी योजना के तहत पिछले 6 वर्षों में 2016 में इसकी शुरुआत हुई करीब करीब 2,15,00,000 नए फ्लाइट्स उड़े हैं सर और इसके साथ 1,15,00,000 लोग जिन्होंने कभी भी प्लेन में सफ़र नहीं किया हो केवल खेत में खड़े होकर प्लेन को देखा हो ऐसे लोगों ने सफ़र किया है सर तो ये उड़ान योजना की महत्वपूर्णता है देश की विकास और प्रगति में और 11 एयरलाइंस इसके भाग हैं जिसमें से 3 नए स्टार्टअप्स भी हैं 70 नए एयरपोर्ट बने हैं सर ऐसे ऐसे जगह में जहाँ एयरपोर्ट द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूर्ण रूप से मिटाए गए थे वहां एयरपोर्ट स्थापित हुए हैं चाहे वो दरभंगा हो रूपसी हो किशनगढ़ हो अनेक ऐसे स्थान हैं जहां 15,000 से 2,50,000 से 3,50,000 यात्री प्रतिवर्ष आज उन एयरपोर्ट से सफर कर रहे हैं और आने वाले सालों में जो 70 एयरपोर्ट्स हमारे बने हैं उसके अतिरिक्त
हम लोग 68 नए एयरपोर्ट्स बनाने जा रहे हैं 2024 के अंत तक, ताकि एक विस्तृतीकरण नागर विमानन का क्षेत्र का हो और एक गहराईकरण भी नागर विमानन क्षेत्र का हो। रजनी पाटिल जी। धन्यवाद सर। उड़ान स्कीम के अंतर्गत अभी मंत्री महोदय ने सब जानकारी दी थी, मैं आपके द्वारा पूछना चाहती हूँ कि टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में जहाँ पर ऑलरेडी एयरपोर्ट्स मौजूद है, जैसे कि हमारे महाराष्ट्र में नांदेड़, वहाँ पे विगत दो तीन साल से हवाई सेवा चालू नहीं है, तो जो जहाँ पे लागत गवर्नमेंट की लगी है, पैसा लगा है सरकार का, वो तो बंद है और हम नए शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या इसके लिए सरकार कुछ करेगी? धन्यवाद। नांदेड़ में हमने फ्लाइट कनेक्टिविटी की शुरुआत की थी, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण वो एयरलाइन ने वो रूट बंद कर दिया है। हमारी कोशिश है और आने वाले उड़ान 5.0 में भी हम नांदेड़ को जरूर प्राथमिकता देंगे, क्योंकि नांदेड़ एक ऐतिहासिक स्थान है, केवल महाराष्ट्र के दृष्टिकोण से नहीं लेकिन राष्ट्र के दृष्टिकोण से हमारे सिख समाज के लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है और प्राथमिकता हम जरूर देंगे, ये विश्वास। धन्यवाद। श्रीमती कांता करदम जी। धन्यवाद सर। सर मैं आपके माध्यम से पूछना चाहती हूँ, माननीय मंत्री जी से पूछना चाहती हूँ कि क्या इस योजना के तहत चालू हवाई अड्डों की संख्या में वृद्धि हुई है तथा उड़ान तहत प्रचालित RCS मार्गों एक सवाल पूछ और चुकी हवाई अड्डों जी, का एक सवाल हो चुका सही राज्य भर विवरण क्या है? प्लीज प्लीज एक ही सवाल माननीय मंत्री। अध्यक्ष महोदय, एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। हमारे भारत वर्ष में 2013-14 तक केवल 74 हवाई अड्डे स्थापित थे और इन 8 वर्षों में प्रधानमंत्री जी की प्राथमिकता के आधार पर आज 71 नए हवाई अड्डे, वाटर एयरड्रोम और सी ड्रोम हमारे स्थापित हो गए, 145 स्थापित हो गए। और सदन को मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आने वाले 5-6 सालों में जो ये 74 से हमारी सफर रही है 145 तक, ये सफर जारी रहेगी और 200 का आंकड़ा हम लोग पार करेंगे, ये विश्वास मैं आपको दिलाना चाहता हूँ। और इसी के साथ जहाँ हम लोगों के प्लेन की फ्लीट की बात है, जो केवल 400 तक सीमित थी 2013-14 पे, वो आज 700 पर आ गई है और हर वर्ष 100 से 125 प्लेन्स की एक्विजिशन होगी और आने वाले 5 साल के अंदर 1200 की आंकड़ों को भी हम लोग पार करेंगे, ये विश्वास। धन्यवाद। माननीय इमरान प्रतापगढ़ी। माननीय इमरान प्रतापगढ़ी। सर मेरा आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी से मेरा प्रश्न है कि सरकार का नारा था कि चप्पल पहनने वाला व्यक्ति भी जो है वो हवाई जहाज का सफर करेगा, इन दिनों जब भी थोड़ा सा यात्रा का अनुपात बढ़ता है, टिकट इतने ज्यादा महंगे हो जाते हैं कि कोई कंट्रोल नहीं रह जाता, 5,000 का टिकट 20-25 हजार तक में बिकता है, तो क्या माननीय मंत्री जी के पास इस तरह का कोई इसको लेकर के उपाय है प्राइवेट एयरलाइंस को कंट्रोल करने का कि कम से कम टिकट जो है वो सस्ता रह सके और आम यात्री जो है वो हवाई जहाज का सफर कर सके? सर मैं सांसद महोदय को सूचित करना चाहूंगा आपके द्वारा कि शायद इनके वायर्स क्रॉस्ड हो गए हैं, ये मिक्सअप कर रहे हैं उड़ान योजना और साधारण टिकटों के आधार पर। उड़ान योजना के तहत वायबिलिटी गैप फंडिंग के मैकेनिज्म के तहत सस्ते टिकट दिए जाते हैं ताकि उस रूट को हम लोग वायबल कर पाए और उसी के आधार पर 1,10,00,000 लोग इस देश में हवाई सफर कर पाए हैं सर, जिन्होंने कभी भी कल्पना नहीं की थी। तो जहां तवज्जो दिया जाना चाहिए, मैं निवेदन करूंगा सांसद महोदय को तवज्जो देनी चाहिए उनको, जहां तक उन्होंने विषय उठाया है कि टिकट के दाम बढ़े हैं, बिल्कुल सही कहा इन्होंने और इसका विस्तृत उत्तर मैंने पहले प्रश्न में कहा था कि हमारे सेक्टर में दो प्राथमिकता से दो फैक्टर होती हैं, एक सीजनैलिटी की फैक्टर होती है, एक लीन सीजन होता है जहां टिकट के दाम कम होते हैं, एक हाई सीजन होता है जहां टिकट के दाम बढ़ जाते हैं, और ये केवल भारत में नहीं है, ये विश्व स्तर पे ये स्थिति होती है और आज हम लोग वो हाई सीजन में चल रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो, एक डेजिग्नेटेड बकेट्स होते हैं टिकट के, तो अगर हम लोग ट्रैवल करना चाहते हैं, यात्रा करना चाहते हैं, अगर एडवांस में हम लोग बुकिंग करेंगे तो आपको लोएस्ट फेयर से भी कम मिलेगा डिस्काउंट पे, 2,000-3,000 पे, पर अगर आखिरी दिन पे हम लोग टिकट बुक करेंगे तो वो फेयर जरूर बढ़ जाते हैं। और तीसरा मुद्दा जो आपके समक्ष मैंने सर रखा था कि एयर टर्बाइन फ्यूल का कॉस्ट अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो 53,000 रुपये प्रति किलोलीटर था प्री कोविड, वो अब 1,17,000 रुपये प्रति लीटर हो चुका है वर्तमान के समय में, जो 50% हम लोगों की इनपुट कॉस्ट एयरलाइंस की होती। थैंक यू।
थैंक यू डॉक्टर वी शिवदासन. सो क्वेश्चन इज फॉर कनाडा. कनाडा एंड सर इंडिया एंड कनाडा. सर कनाडा एंड कन्नूर सेम. सर नाउ इन इंडिया एयर ट्रैवलर्स आर फेसिंग ह्यूज प्रॉब्लम्स. लुक मेनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स. फर्स्ट वन स्काई रॉकेटिंग फायर ऑफ एयर ट्रैवलर्स. सो दिस airline companies are exploiting the common people in different ways. So they are exploiting the people without any norms and regulations. Here my question is, sir, in India some sectors they are charging for a short journey, they are charging about 25,000 rupees, sir. So here the question is, thank you, doesn't the government ये हाउस ने रूल्स बनाए हैं कि संबंधित सवाल से संबंधित ही सप्लीमेंट. प्लीज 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 लेट मी मूव टू प्रॉप्स. माननीय मंत्री जी अगर जवाब देना चाहते हो तो आप दें. यस सर, आई वुड वांट टू रिस्पॉन्ड सर, बिकॉज़ आई थिंक इट्स मेंबर्स राइट टू आस्क अ क्वेश्चन एंड इट्स माय रिस्पांसिबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू द मेंबर्स. Sir, I think it's extremely important to understand that the civil aviation sector is a seasonal industry. There are crests and there are troughs. When festive season starts in October, all the way up till February is the high season of civil aviation. You then get into a little bit of a medium lull situation, and then the trough, which is the monsoon season, is really a wipeout season in terms of civil aviation is concerned. So there will be, because of seasonality factors, there will be pricing differences, point number one. Point number two, sir, we also have to understand that the civil aviation sector has gone through possibly the worst time of any industry in the world during COVID. It was the only industry in which our planes were pretty much on the tarmac for almost 18 to 24 months. And the very fact that we've experienced a V-shaped recovery speaks great volumes of the resoluteness of our carriers and the capability to supply that service to our common man. ATF, which is a very important ingredient as a raw material, air turbine fuel, almost close to about 50% of a carrier's cost structure, has gone up from pre-COVID between 35,000 to 40,000 rupees a kiloliter to today's level of 1,17,000 rupees a kiloliter. So there's been almost a 2.5x jump in the main raw material in your cost structure, which comprises of almost 50%. That too has an effect on fares. And finally, sir, we function, the civil aviation sector functions on what is called as a reservation bucket designator, RBDs, where if you book very far in advance, you will get very, very low fares. But as the plane keeps filling up, the fares certainly do go up, and that is an international practice that is followed all across the globe. Thank you, Professor Manoj Kumar Jha. Professor Manoj Kumar Jha. Mananiya Upsabhapati Mahoday, मैं पहले ही माफ़ी मांग लूँ इससे पहले कि आप कहें. ये प्रश्न संबंधित है माननीय मंत्री जी की मौजूदगी से, सवाल से संबंधित नहीं है. मेरा आपके माध्यम से कहना, माननीय मंत्री जी, आजमगढ़ में एयरपोर्ट के विस्तारीकरण के क्रम में हजारों किसान अपनी ज़मीन ना देने के लिए ढाई तीन महीने से बैठे हुए हैं. उनके साथ कोई संवाद नहीं हुआ है. आप कोशिश करें संवाद हो और रिजॉल्व किया जाए. धन्यवाद, शुक्रिया. सुझाव है, माननीय मंत्री पर निर्भर करता है कि वो जवाब देना चाहे. अध्यक्ष महोदय, जरूर साहब आएंगे और हमसे मिलेंगे, हम जरूर बैठ के तहकीकात करेंगे. थैंक यू. क्वेश्चन नंबर 123, माननीय श्री धीरज प्रसाद साहू. माननीय धीरज प्रसाद साहू, हाँ माननीय मंत्री जी, क्वेश्चन नंबर 123 उत्तर सभा पटल, पहला सप्लीमेंट्री. माननीय धीरज जी, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल के स्तर पर तथा बोकारो स्टील बर्नपुर एलाय दुर्गापुर चंद्रपुर से समिति सदस्यों का चयन सेल कर्मचारियों के बीच नहीं करने के वजह क्या है? माननीय मंत्री जी. सर, हमारे 8 संयंत्र हैं और इन 8 संयंत्रों में से कई संयंत्रों में हमारे यूनियंस और मजदूर संघ रजिस्टर्ड और अफिलिएटेड हैं, कई में नहीं. और इसका कारण मैं हमारे सांसद महोदय के समक्ष भी रखना चाहता हूं. भिलाई स्टील प्लांट पे भिलाई इस्पात मजदूर संघ एक रेगनाइज्ड यूनियन है. रुड़कीला स्टील प्लांट में रुड़कीला श्रमिक संघ इंटक के साथ जो अफिलिएशन रखता है वो एक उसे मान्यता मिली है. सेलम स्टील प्लांट में सेलम उरुकाल थोजीलालार मुनेत्रा संगम
LPF को मान्यता मिली है और VIS विशेश्वरया आयरन एंड स्टील प्लांट में VISL वर्कर्स एसोसिएशन को मान्यता मिली है। इसके अतिरिक्त सर चार ऐसे हमारे संयंत्र हैं जहां मान्यता नहीं मिली है। दुर्गापुर स्टील प्लांट में क्योंकि वहां चुनाव आयोजित नहीं किए गए क्योंकि वहां एक विषय पर आदान प्रदान भी है और एक सबजुडिस मैटर भी है और यही स्थिति बोकारो स्टील प्लांट की है जहां बोकारो स्टील वर्कर्स यूनियन को मान्यता दी गई थी पर अब एक मैटर सबजुडिस है, लीगल मैटर हो गया है, इसलिए वहां चुनाव नहीं हो पाए और यही स्थिति इसको में है और एलॉय स्टील प्लांट में। धन्यवाद माननीय मंत्री। सेकेंड सप्लीमेंट्री माननीय धीरज जी। बोकारो इस्पात संयंत्र बनपुर एलाय दुर्गापुर चंद्रपुर फेरो एलाय प्लांट में 1947 और औद्योगिक विवाद अधिनियम 1957 के प्रावधानों के तहत सीक्रेट बैलेट इलेक्शन के आधार पर समिति सदस्यों का चुनाव क्यों नहीं किया जा रहा है? धन्यवाद। जैसे मैंने आपसे निवेदन किया था और आपके द्वारा माननीय सांसद जी को भी निवेदन किया था कि ये मैटर सबजुडिस है क्योंकि वहाँ लीगल केसेस चल रहे हैं तो इस पे हम लोग हस्तक्षेप नहीं कर सकते। धन्यवाद। माननीय GVL नरसिम्हा राव। थैंक यू सर। सर दिस इज अबाउट एग्जीक्यूटिव एंड नॉन एग्जीक्यूटिव एम्प्लॉयज वर्किंग इन RINL विशाखापट्टनम स्टील प्लांट सर। Among the 5,200 executives working, about 300 are retiring every year. Similarly, among 10,000 non-executive members working in Vishakhapatnam steel plant, about 900 are retiring every year. And since 2019, there has not been any recruitment. So also, there is a freeze on promotions and increments for employees, which has a very limited cost to the company, sir. So my request to the Honorable Minister, whether he will examine all these factors and try and lift the freeze on both freeze on recruitment and also provide increments as demanded by employees. Thank you, sir. Mani Mantri. Sir, according to the rules, sir, there has to be a level of profitability for the past 3 years before the increments are given with regard to CPSUs. And this is the reason, as an example, I'd like to inform the Honorable Member, sir, that in the first 3 years, as far as sale is concerned, 14, 15, 15, 16, and 16, 17, because of it was making losses, therefore that wage revision could not take place for executive or non-executive. In the last 3 years, sale has become a profit-making company, and therefore we have executed the wage revision, increase in wage revision, both for executive and non-executive employees. The question very clearly is on sale. We have put in place, as I mentioned, across all CPSUs. The current question is on sale. As far as RINL is concerned, it will have to be seen whether it comes under this clause of 3 years profitability. If it does not, then certainly that wage increase at this point, according to the rules, cannot be given. Dhanyabad, Maniya Mantri Ji. Dola Sen Ji.